आप इस वीडियो को जिस प्लेटफॉर्म में देख रहे हो उसे YouTube शॉर्ट्स कहते हैं। एंड जब ये नया नया YouTube शॉर्ट्स आया था तो हमारे फ्री फायर कम्युनिटी में धमाका मच गया था। मतलब अजीब से नए नए ट्रेंड आने शुरू हो गए थे और इसी ट्रेंड के चलते 3 ऐसे म्यूजिक गरीना फ्री फायर कम्युनिटी में बहुत ज्यादा पॉपुलर हुए थे। तो चलो एक एक करके हम लोग याद करते हैं। तो सबसे पहले जो बैकग्राउंड म्यूजिक YouTube शॉर्ट्स में वायरल हुआ था गरीना फ्री फायर कम्युनिटी में, उस बैकग्राउंड म्यूजिक का नाम है सुंदरा। हाँ मुझे पता थोड़ा वियर्ड सा नाम है लेकिन इसका नाम ही वैसा है। फिर इसका ट्रेंड खत्म हुआ तो एक नया ट्रेंड आना शुरू हुआ और उस नए ट्रेंड को अलाइट मोशन का नाम दिया गया। लेकिन उस अलाइट